एज अ फूड कंटेंट क्रिएटर मुझे अलग अलग तरीके का अलग अलग प्रांत का खाना बनाना और खाना भी बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मैं रिसेंटली इंट्रोड्यूस हुआ ये मट्टा राइस से, जो कि साउथ के बहुत ज़्यादा फेमस है। तो दिखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं, तो उसकी एकदम परफेक्ट रेसिपी शेयर करता हूँ। 1 कप चावल लिए, इसको 2-3 बार धो के आपने कम से कम 1 घंटा सोकिंग पे ज़रूर रखना है। फिर बहुत बड़े से कुकर में 1 कप चावल के लिए 5 से 6 कप पानी डालिएगा। ज़रूरत के हिसाब से नमक, थोड़ा नमक ज़्यादा डालिएगा। और इसकी 5 सीटी आपने करनी है। उसके बाद आपने एक छलनी के ऊपर इन चावलों को छान लेना है और 10-15 मिनट आपने इसको ढक के रखना है। सारा एक्सेस वाटर निकल जाएगा, चावल एकदम परफेक्टली कुक हो जाएंगे, बिल्कुल खिले खिले बनेंगे। इन चावलों को बनाने का ये सबसे ईजी और परफेक्ट तरीका मुझे लगा है। आप लोगों के पास और भी कोई तरीका हो तो मेरे साथ शेयर कीजिएगा, और मेरा तरीका पसंद आया हो तो लाइक शेयर कीजिएगा।